बारे में? चलो तो अब देखो सभी, आज हम ध्वनि के बारे में देखेंगे। किसके बारे में? ध्वनि के बारे में। कि अलग अलग ध्वनि कैसे निकलती है, ठीक है? तो सबसे पहले हम किसकी ध्वनि? म की ध्वनि देखते हैं, ठीक है? म की ध्वनि किस किस शब्द में होती है, सबसे पहले हम वो सीखते हैं। मैं कोई शब्द बोलूंगी, ठीक है? फिर उसके अंदर म की ध्वनि आएगी कि नहीं, आप मुझे बताना। तो सबसे पहले मैंने बोला मक्खी, तो मक्खी में म की ध्वनि आ रही है ना? मक्खी, मक्खी में म आ रहा है ना? सबसे पहले किससे शुरू हो रहा है? म से, है ना? फिर जैसे मैंने बोला मगरमच्छ, मगरमच्छ में म की ध्वनि आ रही है ना? मगरमच्छ किससे शुरू हो रहा है? म से, ठीक है? और अगर हम बोलेंगे मकड़ी, क्या बोलेंगे? मकड़ी, हाँ यही बैठ जाओ। तो मकड़ी में भी म की ध्वनि है, उसको बताना है म की ध्वनि आ रही है। मच्छर किससे शुरू हो रहा है? मच्छर म से शुरू हो रहा है ना? अब बोलो नमस्ते, नमस्ते में नमस्ते म से शुरू हो रहा है। नमस्ते में म की ध्वनि आ रही है? हाँ आ रही है। नमस्ते किससे शुरू हो रहा है? न से। किससे? न से। नमस्ते न से शुरू हो रहा है ना? अब करते हैं गै की ध्वनि। किसकी? गै की। गै से गमला। अच्छे से बैठो, गै से गमला। गमला किससे शुरू हो रहा है? गमला, गमला किससे शुरू हो रहा है? गैस से शुरू हो रहा है ना? और बताओ कि कोई गैस से क्या क्या? चलो गैस से क्या होता है? गमला। और गैस से क्या होता है? गिरगिट। हाँ गिरगिट में भी गै आ रहा है ना? और गमले में भी गै आ रहा है ना? ये दोनों किससे शुरू हो रहे हैं? गै से। फिर एक घर होता है, घर में क्या आ रहा है? घ आ रहा है ना? घड़ी, बोल घड़ी। हाँ गै घड़ी, गै घर होता है ना? तो हमने गै से पढ़ लिए। दो गै में कौन कौन था? गमला और गिरगिट। फिर घै में कौन कौन था? घर और घड़ी। फिर हमने मैं की ध्वनि पढ़ी, जिसमें हमने क्या क्या पढ़ा? मच्छर, मक्खी, मगरमच्छ। ये सब किससे शुरू होते हैं? मैं से शुरू होते हैं ना? और मैं से कौन शुरू होता है? मोर। सबने देखा है ना मोर? मोर किससे? मैं से शुरू होता है। चलो अब खै से मुझे कौन बताएगा? खै से कौन बताएगा? खै से खरगोश। खरगोश किससे शुरू होता है? खै से होता है ना? और खै से क्या होता है? गमला तो गै से होता है। कैसे बताओ, कैसे क्या होता है? कैसे? हाँ कैसे कबूतर। और कैसे क्या होता है? कार। कार में भी क्या आ रहा है ना? और कबूतर में भी क्या आ रहा है ना? और कैसे और क्या होता है? कोयल। कोयल में भी क्या आ रहा है ना? इन सब में किसकी ध्वनि आ रही है? कै की। और कैसे क्या होता है? कोयला। हाँ कोयला भी किससे शुरू होता है? कैसे। चलो अब बताओ चे से बताओ कोई चे से क्या होता है? चे से